हरे ओम शिवाय जय श्री कृष्ण। आज मैं आपके साथ बना रही हूँ एक आलू सलाद के लिए, और ये पराठा कलर के लिए। आज सोमवार है ना, इसलिए मैं इसको छीलूंगी। ऐसे ये सब आलू छील लूंगी। 6 आलू 2 लोगों के लिए बहुत काफी है। अभी इस आलू को बॉईल करेंगे। मैंने 2 भागों में इसको काट लिया कि जल्दी बॉईल हो, क्योंकि मुझे बहुत जल्दी। और ये सेंधा नमक जो मुखवास में खाते हैं थोड़ा सा डाल देते हैं, गैस ऑन करते हैं और 3-4 सीटी लगा देंगे इसके। तो ये एकदम आलू एकदम मैश हो जाएंगे। 4 सीटी के बाद हमारे आलू मैश हो चुके हैं। तो क्या ये सगा का है आटा, ठीक है। सबसे पहले डालेंगे हम सेंधा नमक, स्वाद अनुसार, और लाल मिर्ची। ये सगा के लिए है। ये अब हम